हमने अपने बच्चों को सिखाना है कि बेटा रब की इबादत बहुत बड़ी चीज़ है रब की इबादत दुनिया और आखरत में कामयाबी की ज़मानत है लेकिन हम अपने बच्चों को दुनिया कमाने की सुनाते हैं कि बेटा तूने दुनिया कैसे कमानी है दुनिया नहीं दुनिया और आखिरत दोनों सिखाए कि बेटा तूने रहना कैसे कर बेटा तूने नेशरे में चलना कैसे है बेटा तूने माशरे में बात कैसे करनी है सलीका होना चाहिए तहजीब होनी चाहिए अदब होना चाहिए अखलाक होना चाहिए पहले की बातें थी बिना बच्चे बा अदब होते थे पढ़ने जाते थे बीस बीस तीस तीस साल चालीस चालीस साल माँ बाप का चेहरा नहीं देखते थे और आज हजरत खुदा की पनाह है दिल दुखता है देख के कि आज हमारी नौजवान नस्ल किस साइड पे चल पड़ी है जी आज हमारी नौजवान नस्ल किस साइड पे चल पड़ी है ये उनका कसूर नहीं है ये हमारा कसूर है कि हमने उनको ग़लत ट्रैक पे चलाया है हमने उनको गलत साइड पे लगाया हमने उनको अच्छी साइड पे लगाया ही नहीं तो मेरे भाइयों अपने घरों में एहतमाम करें इस चीज़ का अपने बच्चों को और ख़ासकर अपनी बच्चियों को पर्दे की तलकिन करें अच्छा और मुकम्मल लिबास पहनाएँ और ये भी क़यामत की निशानियाँ हजूर ने फरमाई थी किरब कयामत औरतों का लिबास होगा ना होने के बराबर ऐसे ही है लिबास है लेकिन पता ही नहीं है लिबास पहना हुआ कि नहीं पहना हुआ ग़लती किसकी है जब बच्ची छोटी थी तो हमने देखा कि भाई वो सोसाइटी में एक बच्ची ने ना बड़े कमाल के कपड़े पहने हुए बड़ा ब्रांड, है ना ब्रांड की बड़ी हमें जना वो अंदर से वो होती है कि जना जब भी देखना है ना ब्रांड ही देखना है तो ब्रांड ने क्या देना है बेहयाई पुरानी फहाशी देनी है अच्छा काम तो देना नहीं अगर हमने अपनी ज़िंदगी का हुलिया लिया होता हज़ूर पागली सलात सलाम की तलीमत को पढ़ कर तो आज हमारा मुआरा और माहौल ऐसा ना होता आज तेरे मरने पर तेरा बेटा मौलवी साहब को ना बुला रखा होता कि आए बाबा को गसल दे दे बल्कि कहता हट जाओ मैं अपने अबा को खुद गुसल दूँगा मैंने पढ़ा है किस लिए पढ़ा तो कोई और आके गसल दे कोई और आ कफ़न पहनाए कोई और आके जनाजा पहढ़ाए डूब मरने का मकाम नहीं मेरे लिए मैंने एम ए किया मैंने इंजीनियरिंग की मैं डॉक्टर बना सब कुछ हासिल किया और बाप को नहला नहीं सकता मैं करूंगा ये सब कहाँ से मिलना था ये ये दीन ने देना था और हमने तो बच्चों को दीन बताया ही नहीं हमने तो बच्चों को दीन सिखाया ही नहीं वजह वो नहीं सरकार अगर हम अपने बच्चे को दीन सिखाएंगे अगर हम अपने बच्चे को मौलवी बनाएंगे तो खाएगा कहाँ से लाएगा कहाँ से पहनेगा कहाँ से और एक महफिल में ना एक जनाब थे एमी हर बात पे जो टिचकर करते हैं ना जी हर बात पे एतराज़ करना किसी की आदत होती है तो एक मौलवी साहब बयान करने आए तो उसने बयान किया कि यार अपने बच्चों को कुरान मजीद पढ़ाओ मौलवी बनाओ आलिम बनाओ हाफिज बनाओ कारी बनाओ उसने सवाल किया हज़रत साहब मौलवी बनाएँ हाफ बनाएँ कारी बनाए तो बच्चा खाएगा कहाँ से वो दाना आदमी थे वो खामोश हो गए उसके बाद जब लंगर खाने की बारी आई अब वो अलामा साहब को एक कमरे में लेकर गए तरह तरह के खाने लाकर रखे अब वही बंदा जो वहाँ पर एतराज़ कर रहा था कि बच्चा खाएगा कहाँ से अगर मौलवी बन गया तो अब वही बंदा उस अलामा साहब को कमरे में ले कर गया और वहाँ पर उसको तरह तरह के खाने खिलाए और बाद में पता क्या कहता है कहता यार मौलवी खाते ही बड़ा है मौलवी और खाते ही बड़ा है अब उधर कह रहा है कि खाएगा कहाँ से इधर कह रहा है कि मौलवी खाते ही पड़ा है ओ भाई तो अपने आप को अल्लाह और उसके रसूल के हवाले करके देख सब कुछ तेरे कदमों में ला के न रख दें तो उसको रब न कहना वो रब है तो मेरे दर पे आ तुम मेरे साथ सच्ची प्रीत लगा फिर देख मैं तेरे साथ क्या करता हूँ दीन आसान है खूबसूरत है और मेरे भाइयों हमारे बहुत से ऐसे भाई हैं बुज़ुर्ग हैं दोस्त हैं जिनकी सारी ज़िंदगी जो है ना दीन से मस से दूर गुजर गई है कभी मस्जिद ही नहीं आए कभी वो क़ुरान मजीद को पढ़कर उस पर गौर ही नहीं किया वजह कि उनको कोई चाहिए उनको कोई ऐसा बंदा चाहिए जो उनको बताए कि यार दीन में लज्जत कितना है दीन की चाशनी क्या है दीन के अंदर सुकून कितना है कोई चाहिए उनको बताने वाला कोई चाहिए उनको जो उनको इस रास्ते पर लेकर आए जो तो उनको बताए यार जो ज़िंदगी तू गुजार रहा है ना वो किसी काम की नहीं है असल जिंदगी तो ये थी जो हम भूले बैठे हैं अल्लाह अकबर अब भाई क्या क्या बातें आपको बताए कौन कौन सा दर्द आपको सुनाए दिल रोता है बस अल गर्ज मैं ये कहता हूँ कि भाइयों जो हो गया सो हो गया अपनी ज़िंदगी को समेट के रखें अपने अमल अच्छे करके रखें क्या पता कब अपने रब से मुलाकात हो जाए हैं जी दुनिया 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 करते करते सरकार तो जा घुसा कब्र में tayari који na ki qabar